फ्रेंड्स वेलकम टू योर चैनल फैक्टस्विंग। फ्रेंड्स नवंबर का महीना चल रहा है और पूरे इंडिया में धीरे धीरे ठंड भी बढ़ रहा है और इसके साथ बढ़ रहा है हर घर में वेदर चेंजिंग बीमारियां भी, जैसे कोल्ड, कफ और फीवर। फ्रेंड्स आज के वीडियो में मैं बताने वाला हूँ तुलसी के कुछ अननोन और इम्पोर्टेंट हेल्थ बेनिफिट। तो वीडियो को बिना स्किप किया आखिर तक देखते रहिए और चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि लगातार आपको अपडेटेड वीडियो मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं तुलसी के कुछ अननोन और हेल्थ बेनिफिट के बारे में। तुलसी में एंटीवायरल, एंटी फंगल और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज भी है, इसलिए ये हमें इन्फेक्शन से रक्षा करता है। जैसे जिन लोगों को किडनी स्टोन है वो लोग अगर 6 महीने तक तुलसी का रस पी लेते हैं तो उनका किडनी का स्टोन यूरिनरी ट्रैक्ट के द्वारा शरीर से बाहर निकल जाएगा। तुलसी एक नेचुरल इम्यूनि बूस्टर की तरह काम करता है। इसमें बहुत ही ज्यादा मात्रा में विटामिन सी और जिंक पाया जाता है, इसलिए ये इम्यून सिस्टम के लिए बहुत ही अच्छा है। तुलसी स्ट्रेस और ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद करता है। तुलसी में पाया जाने वाला ओसीमियोमोसाइड ए और बी कंपाउंड्स स्ट्रेस को कम करके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करके रखता है। तुलसी हार्ट के हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छा है। तुलसी का रस हमारे हार्ट में स्ट्रेस और ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करके हमें हाइपरटेंशन, स्ट्रोक जैसे हार्ट की बीमारी से दूर रखता है। तुलसी हमारे स्किन और हेयर के लिए भी बहुत ही अच्छा है। तुलसी में बहुत ही ज्यादा मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, इसलिए ये हमारे बालों को हेयर रूट को शक्ति प्रदान करके बाल झड़ने से रोकता है और बालों में डैंड्रफ होने से भी रोकता है। इसमें एंटी फंगल प्रॉपर्टीज भी पाया जाता है, इसके कारण ये हमारे स्किन में फंगल इन्फेक्शन होने से रोकता है और स्किन के नेचुरल शाइन को भी कायम रखने में मदद करता है। तुलसी का रस पीने से हमें कोल्ड, कफ और फीवर से भी मुक्ति मिल सकता है। तुलसी में एंटी बैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज पाया जाता है, जिसके कारण ये हमें इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करता है। फीवर को कम करने के लिए तुलसी का पत्ते का रस निकाल के इसमें थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर मिक्स करके दिन में 4 बार खाने से बॉडी टेम्परेचर कम हो जाता है। और कोल्ड को कम करने के लिए तुलसी का पत्ते का रस निकाल के इसमें 1 चम्मच हनी और शहद मिला के अब इसके दिन में 3-4 बार पीने से सभी का कफ और खांसी चला जाएगा। फ्रेंड्स ये तो था तुलसी के कुछ हेल्थ बेनिफिट। फ्रेंड्स वीडियो के इन्फॉर्मेशन से अगर आपको कुछ हेल्प मिला है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि लगातार आपको अपडेटेड वीडियो मिलता रहे। थैंक यू।